लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। पड़ोसी मुल्क के प्राइम मिनिस्टर आएंगे फॉर द साउथ एशियन समिट, तब आप टिक नहीं पाएंगे। ये पीस टूल्स किसी भी तरह से फेल होने चाहिए। अभी अभी दिल्ली में एक टेररिस्ट का स्लीपर सेल पकड़ा गया, क्या हम उसे मिल सकते? ये है हमारे देश की प्रधानमंत्री तान्या ठाकुर, जो पड़ोसी देश के आतंकवादी अस्कर बशीर करीम दाऊद के साथ सेल्फी लेते हुए नजर आए। शबोय आर सी TG in the house, let's go. DM selfie Wally. She's a cool, she's a hot, she's a diva. She don't really give a damn, best believer. They see soul with the swag from the UK, but it's all gon' stop. Politics ke is a dangalame. Yeah, I don't have an ID. Snap and sky FB keeper. Hey, gay pakki khiladi. DM selfie Wally. Hi, Mr. Asli Aziz. Welcome to India and my party. Nice to meet you. Hi, nice to meet you. Good evening, ladies and gentlemen. एक रीसेंट सर्वे के हिसाब से चार में से तीन पॉलिटिशियंस को हार्ट प्रॉब्लम्स है, हैशटैग जस्ट सेइंग। इसलिए आज के समिट में मैंने आप सब के लिए कुछ खास इंतजाम किया है। राइट ओवर देयर। एनीवेज, द पॉइंट इज नो टैकी, ओनली टैकोस, एंड दैट टू होल व्हीट एंड ग्लूटेन फ्री। एंजॉय एवरीबॉडी, चीयर्स। वो तुम्हें अर्थक्वेक को क्या कहते हैं? जलजला? ओके। Good evening, Prime Minister. Nice party. Thanks. वैसे मैं आपको thanks बोलने आया था। Gluten free खाना के लिए, you're welcome. मेरा काम as opposition leader आसान करने के लिए। You see, usually कड़ी मेहनत करी जाती है प्रधानमंत्री को नीचा दिखाने के लिए। मगर आप, you make Donald Trump look smart, and it's not a compliment. But हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं आपके summit का, you know. To know your thoughts on issues like terrorism, Kashmir, Kashmir. I hope aapne naam to suno. Kashmir ke baare mein mujhe sab kuch pata hai. Kashmir is like a pair of stilettos. Ek pair India ke paas hai aur dusra pair Pakistan ke paas hai aur dono ko ek dusre ka stiletto chahiye. And next time tumne mujhe real life mein troll karne ki koshish ki, main apni sari PR team lekar tumhe SM par aise troll karungi ki tum tumhare sare accounts delete kar doge. Okay, I'm sorry. What is this SM? Social media. What are you, like 40? मिस्टर अजीज, बाकी सबने तो ये पीस ट्रीटी साइन कर दिया है,
तो सिर्फ आपका मुल्क ही क्यों पीछे रह जाए? Come on, be a little competitive. Go on. Thank you, Jay. Prime Minister साहिबा, अमन तो हमारा मुल्क भी चाहता है. पर आपकी ट्रीटी की पहली शर्त है कि our country should stop sponsoring terrorism. और ये हमें गवारा नहीं है. Gawara as in, like, villager? Thane ji, gawara nahi hai. Matlab, we are not ready. Lekin, kyun? It says here. Our country will dismantle all terrorist camps based in our country. It will also freeze bank accounts of all terrorist groups operating out of our country. Our country will also hand over all terrorists to India involved in 2611. Problem kya hai, sir? Tanya ji, jab hamari country mein terrorist camps hai hi nahi, to phir terrorist ko handover karne ka sawal hi kahan se uthta hai? I understand. Ab denial mein. That's right. In fact, ye Tanya ko bhi hua hai. Oh. Yeah. Yeah. Main bhi denial mein thi. Good thing you reminded me. जब मैं 18 साल की थी तो मेरा एक बॉयफ्रेंड था जो मुझ पर बार बार चीट करते रहता था. मेरे सारे फ्रेंड्स ने मुझे उसके बारे में वार्न किया लेकिन मैंने किसी को बिलीव नहीं किया क्योंकि आपकी तरह मैं भी डिनायल में थी. फिर एक दिन मैंने उसे खुद अपनी दोस्त के साथ पकड़ लिया. उस दिन मैंने जाना कि डिनायल इज नॉट जस्ट अ रिवर इन इजिप्ट. तानिया जी, हमारा मुल्क खुद दहशतगर्दी का शिकार है और आप हम पे ही दहशतगर्दी का इल्जाम लगा रही हैं. #TMU too much Urdu. आयो इल्जामो और दिस इज नॉट इल्जामो. हमने कितनी बार हर बार आपका गवर्नमेंट को सबूत दिया है पर आपके सारे सबूत हमारे कोर्ट में आकर दम तोड़ देते हैं सुप्रीमन साहब. अब आपके पास अगर कुछ ठोस है तो उसे लेके आइए. वी विल टॉक अबाउट इट. और जब तक ये क्लॉज इस ट्रीटी में है we are not going to sign this treaty. Excuse me, gentlemen. हर साल यही होता है. वो पाकिस्तान की वजह से और इंडिया की वजह से. पीस ट्रीटी कभी साइन हो ही नहीं सकता है. अल्लाह, जैसा आप चाहते थे वैसा आप हो गया. कांग्रेचुलेशंस. हर चैनल, हर पेपर, सब ने मिलकर तानिया को डिस्ट्रॉय कर दिया. बस रुको, एक दिन ऐसा आ जाए कि लोग इस लड़की से इतनी बेजार हो जाए कि मुझसे आके कहे कि आप फिर से प्राइम मिनिस्टर बन जाइए. काम हो जाए. हो सकता है कि इस समिट के खत्म होने तक तानिया की प्राइम मिनिस्टरशिप ही खत्म हो जाए. आप देखते जाइए. क्या कर रहे हो इधर? I thought it was a passing shower. It's in fact a hurricane. इश्क में तेरे बेबाक हो गए, धोए गए ऐसे कि बस पाक हो गए. कमिटमेंट चाहिए ना तुम्हें? पूरी लाइफ की चलेगी? ओके. Riyaz!
प्राइम मिनिस्टर साहब, आपने यह दावत खास हमारे लिए रखी है, हम तहे दिल से आपके शुक्रगुजार हैं। मैं तो बस ये चाहती थी कि हमारे बीच का आइस ब्रेक हो जाए, वरना कल का हेडलाइन होता ही इज जस्ट नॉट दैट इनटू यू। दैट्स गुड, दैट्स रियली गुड, थैंक यू। प्लीज सर। जी, थैंक यू। अजीज साहब, क्योंकि ये दावत आपके सम्मान में रखी गई है, हमने आपके मुल्क से कुछ दिग्गज मेहमानों को आमंत्रित किया है। सबसे पहले मैं आमंत्रित करना चाहूंगी मशहूर गजल गायक उस्ताद इनायत अली खान साहब को। क्या उस्ताद साहब खुद? सलाम सलाम, और आपके साहबजादे भी आए हैं। हमारे दूसरे मेहमान मशहूर क्रिकेटर मोइन अली, जो आजकल भारत के एक टीवी चैनल में कमेंट्री भी करते हैं। प्राइम मिनिस्टर साहिबा, अगर सारे मेहमान आ गए हों तो हम दावत शुरू करें। बस एक आखिरी मेहमान बाकी है, आप ही देश से हैं। आप शायद इन्हें नहीं जानते, लेकिन ये आपको जानते हैं। अच्छा। लेडीज एंड जेंटलमैन, प्लीज वेलकम असगर बशीर करीम दाऊद। हमारे सोल्जर्स ने इसे दरियागंज में अरेस्ट किया। देखिए ये क्या बेहुदा मजाक है। मजाक नहीं है, ये एक्चुअली आप ही के कंट्री से है। जी जनाब, हम आपके केवल मुल्क से ही नहीं, आपके शहर से नहीं, हम आपके गांव से हैं। दरअसल आपके वालिद साहब और हमारे दादाजान एक साथ स्कूल में जाया करते थे। आई नो कि आप इन्हें नहीं जानते, लेकिन आपके ही मुल्क में कोई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस है जिनकी लोकेशंस ये आपको व्हाट्सएप पे भेज देंगे। वो लोग इंडिया में मिलिटेंट्स को भेजना चाहते हैं, जो यहाँ अटैक करना चाहते हैं। असगर की एक ही ख्वाहिश है कि वो वापस अपनी मम्मी के पास जाना चाहता है, और इसने मुझे प्रॉमिस किया है कि इसके बाद ये इंडिया के खिलाफ कोई अटैक्स नहीं करेगा। सो एज अ जेस्चर ऑफ पीस, हम असगर को आपको वापस हैंड ओवर करना चाहते हैं। तो आप जब जाएंगे, प्लीज असगर को आपके साथ लेकर जाइए। मैडम प्राइम मिनिस्टर, आप किसी भी एक्टर को यहाँ लेके बिठा देंगे और एक्सपेक्ट करेंगे कि हम सब यहाँ मान लें कि ये हमारा सिटीजन है। मैडम ये पॉलिटिक्स नहीं है, दिस इज नॉट पॉलिटिक्स, ये नौटंकी है। Do you understand that? नहीं जनाब, हम ऊपर वाले की कसम खाकर कह रहे हैं कि हम झूठ नहीं बोल रहे, हम सचमुच आपके मुल्क से हैं, और आप चाहें तो आप सबके सामने हमारे घर पर फोन मिला लीजिए। आप चुप रहे। अजीज साहब, व्हाई डोंट यू कॉल ऑन दिस नंबर, या फिर एक्सेप्ट कर लीजिए कि ये सच में एविडेंस है दैट टेरर कैंप्स डू ऑपरेट आउट ऑफ योर कंट्री। शरदने साहब, मैं ये मिस्टर अजीज, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये टेररिज्म जो है वो हमारा पूरा रीजन को दीमक की तरह चाट रहा है। मैं आपसे सिर्फ इतना अर्ज कर कि आप प्लीज इस पीस ट्रीटी पर साइन कर दीजिए, वरना आई एम सॉरी टू से, हमको आपके साथ में पूरा डिप्लोमेटिक रिलेशंस तोड़ना पड़ेगा। व्हाट? आई एम अफ्रेड श्रीलंका विल हैव टू डू द सेम। लुक, दिस इज अटर नॉनसेंस, दिस इज, व्हाई डोंट यू अंडरस्टैंड, दिस इज जस्ट नॉनसेंस। आई एम सॉरी बट Mr. Aziz, what's the problem? Mr. Sahiba, ये सब क्या है? ये है आपकी मेहमान नवाजी? मेहमान को घर बुलाकर ऐसी तोहीन करती हैं आप? I don't understand, Mr. Aziz. आपको तो खुश होना चाहिए कि कल हम प्रेस कॉन्फ्रेंस में सारे वर्ल्ड मीडिया के सामने आपको आपके ही सिटीजन वापस कर रहे हैं। What? अब क्या करें? कैसे निकले ऐसे? आप अमन के मसीहा बन जाएं। अगर हमने ऐसा किया ना, पीसीटी पे साइन किया, तो पूरा मुल्क हमें बुजदिल कहेगा। और अगर इस्लामाबाद की एयरपोर्ट पे टेररिस्ट के साथ प्लेन से नीचे उतरते हुए देखे गए, तो क्या समझेंगे? प्राइम मिनिस्टर साहिबा, मैं चाहता हूं कि हमारे बीच में जो भी कहां सुनी हुई है, हम उसे भुलाकर एक नई शुरुआत करते हैं। इनफैक्ट मैं आपको एक गिफ्ट भी देना चाहता हूं। इज इट अ हैंडबैग? नहीं मैम, एक हैंडबैग से भी ज्यादा कीमती गिफ्ट है। मैं जो आपकी
पीस ट्रीटी है ना, उसे साइन करना चाहता हूं। Get out. That's amazing. मैम, जब हम दोस्त हो गए तो एक दोस्त की तरह मुखातिब होके मैं आपसे एक मदद चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आप ये टेररिस्ट का जो चैप्टर है ना, ये क्लोज हो जाए। कौन टेररिस्ट? मैम, ये असगर बशीर करीम दाऊद। I know, Mr. Aziz. Joke tha. Duh. Bring it in. This one. भारत के इतिहास में पहली बार एक साथ सभी पड़ोसी देशों ने शांति समझौते पर हस्ताक्षर कर दिए। अब हैरत की बात यह है कि इसमें पाकिस्तान भी शामिल है। क्या यह प्रधानमंत्री तान्या ठाकुर की सूझबूझ है या उनका कोई नया पैतरा या फिर कोई तुक्का जो सही निशाने पर लग गया? देखिए, तान्या ठाकुर की काबिलियत पर सवाल तो उठते रहेंगे। अब देखते हैं कि चुनाव में क्या होने वाला है। तब तक देखते रहिए मुझे।